नमस्कार। घरेलू उपचार में आपका स्वागत है। कहीं रहें, खुशहाल रहें, हंसते रहें और मुस्कुराते रहें और अपने स्वास्थ्य के ऊपर पूरा ध्यान दें। स्वास्थ्य ही महान है। कोई व्यक्ति यही सोचता है कि हम स्वस्थ रहें, सभी रोगों से बचें, लेकिन लापरवाही बड़ी मुसीबत बन जाती है। तो रोगों के चलते लापरवाही बिल्कुल ना करें। छोटा सा रोग बड़ा बन सकता है और बड़े बन जाने पर काफ़ी पैसा भी खर्च करने पर सफलता प्राप्त नहीं हो पाता है। तो आप कृपया ध्यान दें, छोटे मोटे रोगों से लापरवाही बिल्कुल ना करें। तो आगे चलें हम इस वीडियो में। खांसी हो, गले में कफ जम गया हो, इसके लिए हम बिल्कुल सहज और आसान घरेलू नुस्खा दे रहा हूँ। यह नुस्खा सेंधा नमक के द्वारा है। सेंधा नमक से सभी लोग परिचित हैं। किसी भी किराने स्टोर में मिल जाता है, पंसारी के यहाँ भी मिल जाता है। तो सबसे पहले आप सेंधा नमक को पहचानें। देखें, यह जो है सेंधा नमक है। तो यह सेंधा नमक है, इससे सभी लोग परिचित हैं। तो आप जो है सेंधा नमक खरीद लें, 10-5 रुपये का, ये कोई महंगा भी नहीं है। अब इसका विवरण जानें और अच्छी तरह समझें। समझने के बाद में ही नुस्खा को करें। तो आगे अब हम विवरण दे रहा हूँ। सेंधा नमक को एक छोटी सी डली तोड़ लीजिए और मुंह में डाल के धीरे धीरे चूसते रहें। इस प्रयोग से खांसी और गले के अंदर जमा हुआ कफ दूर हो जाता है, यानी वह धीरे धीरे बाहर निकल जाता है। तो गला बिल्कुल साफ हो जाता है और खांसी भी दब जाती है। तो इस प्रयोग से खांसी और कफ को दूर भगा सकते हैं। यह नुस्खा बिल्कुल ही आसान है और इसको आपको टॉफ़ी जैसे बच्चे लोग चूसते हैं वैसे थोड़ा सा नमक वह मुंह में रख के चूसते रहें। दिन में 3 बार। इसका कोई समय निर्धारित नहीं है। आप अपने आवश्यकता अनुसार कर सकते हैं। तो आप इस प्रयोग को करें और काफ़ी लाभ उठावें। खांसी और गले का कफ को दूर भगावें। इसी तरह से हम आपको एक से बढ़कर एक नुस्खा देता रहूँगा और आप घर बैठे काफ़ी लाभ उठा सकते हैं। सबसे पहले आपको वीडियो को समझें, पूरा नुस्खा को समझें, फिर करें। बिना समझे बुझे ना करें। तो इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।